यार आज तो कुछ ज्यादा ही अकेला हूँ। हेलो सर, सर कुछ भेज दो रूम में, अकेलापन महसूस कर रहा हूँ सर। सर क्या करे, अकेलापन महसूस कर रहे हो तो लेके आना चाहिए था ना। समझ रहे हो? अरे शायद आगे दिखे, देखो तो सही क्या भेजा मेरा अकेलापन दूर करने को। कौन है? होती है। आजा, मैं करूंगी तेरा अकेलापन दूर। कितना हॉरर सीन था भाई ये, नकली फिल्टर लगा के। और ये चुड़ैल के कपड़े कहाँ गए जो लड़कों के पहन रही है? ये हॉरर सीन में हंसने वाला साउंड कौन डालता है भाई?